गाइस कैसे हैं आप। आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हाउ टू टर्न ऑफ स्क्रीनशॉट साउंड इन Redmi 13C 5G। सो गाइस आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने इस डिवाइस में किस तरीके से स्क्रीनशॉट साउंड को ऑफ कर पाएंगे। जैसे यहाँ पर हम स्क्रीनशॉट लेते हैं तो एक साउंड बजता है, जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। ओके, तो इस साउंड को आप कैसे अपने डिवाइस में बंद कर पाएंगे। सो गाइस वीडियो को एंड तक देखना है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना है। सो गाइस विदाउट एनी वेस्ट टाइम लेट्स गो स्टार्ट वीडियो। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर आपको सेटिंग्स ओपन करनी है, उसके बाद यहाँ पर नीचे आ जाना है थोड़ा सा, और यहाँ पर आपको मिल जाता है साउंड एंड वाइब्रेशन। इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको नीचे आ जाना है और यहाँ से आपको मिल जाता है एडिशनल सेटिंग्स, तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको मिल जाता है प्ले साउंड व्हेन टेकिंग स्क्रीनशॉट। यहाँ से इसे ऑफ कर देना है। जैसे आप इसे ऑफ कर देंगे तो यहाँ से आप स्क्रीनशॉट लेते हैं तो कोई भी साउंड नहीं बजता है। तो इस तरीके से आप अपने डिवाइस में स्क्रीनशॉट साउंड को ऑफ कर पाएंगे। सो गाइस वीडियो पसंद आए तो वीडियो को प्लीज़ से लाइक एंड शेयर जरूर से कर देना। तो आज की इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।